Hello students, I hope you all are very very fine. Myself Sakshi Parikh, I am teaching in Shri Guru Krupa Vidyan Sankul and today I am coming with a very important chapter of our grammar, that is voices. What is voices? How many types of voices and how we convert it and what is the use of voice in the grammar? We will discuss it in detail in this video. So let's start our grammar topic in a very easy and peasy manner. So let's start. Now before coming direct to the point, I want to tell you something. Like if we are talking about English subject, many of the students have a same doubt that ma'am, mujhe English nahi aata. How can I speak English? How can I get good marks in English? So I always tell the students that student, please study your English language as a language, not a subject. Because the moment we are studying English as a subject, we will starting losing interest in that. So take it, सबसे पहले take it as a language. जिस तरह कोई language होती है, हमें English को एक language समझ के पढ़ना चाहिए. Suppose I give you an example, हम बहुत सारे songs सुनते हैं of अलग अलग religion languages. तो क्या वो सारी languages हमें आती हैं? No, we are not known for that. But जैसे ही हम practice में लाते हैं, we start renouncing it. हम धीरे धीरे वो चीज़ें गुनगुनाने लग जाते हैं और एक टाइम ऐसा आता है कि हम वो लैंग्वेज के ऊपर हमारी अच्छी कमांड हो जाती है. सेम चीज़ इंग्लिश में भी है कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है, इट्स अ काइंड ऑफ अ स्वीट लैंग्वेज. सो टेक इट एज अ लैंग्वेज एंड देन स्टार्ट टू स्टडी इट. फर्स्ट, सेकेंड थिंग द ग्रामर. अब जब भी ग्रामर की बात आती है, स्टूडेंट समझते हैं कि ये बहुत बड़ा एक असुर है. ऐसा बिल्कुल भी नहीं है. ग्रामर को हम ऐसा समझते हैं दैट इट इज़ डिफिकल्ट, बट इन द रियल सेंस इट इज़ नॉट अ डिफिकल्ट. वॉट इज़ द प्रॉब्लम इज दैट वी डोंट हैव अ क्लियर कंसेप्ट ऑफ दैट. नाउ वेर इट इज़ यूज, वाई इट इज़ यूज एंड वॉट इज़ द यूज ऑफ अ ग्रामर इन द सेंटेंस फॉर्मेशन, हम ये चीज़ पे फोकस नहीं करते हैं. इसीलिए हम आधा ग्रामर पढ़ते हैं. और हम सबको पता है कि आधा अधूरा ज्ञान हमेशा विनाशक होता है. इसीलिए आई विल ट्राई माई बेस्ट कि हम जो भी कंसेप्ट पढ़ें उसका आपका कंसेप्ट क्लियर हो. एंड द थर्ड वन इज़ प्रैक्टिस. प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट. ये तीन चीज़ें अगर आप फॉलो करेंगे, डेफिनेटली यू विल गेट गुड मार्क्स इन इंग्लिश. नॉट ओनली फ्रॉम व्यू पॉइंट ऑफ मार्क्स, बट आपका इंग्लिश लैंग्वेज पे कमांड भी अच्छा होगा. सो Now let's coming to our main point and that is voices. Now students, our today's topic is voices. Now what is voices? In a real world, voice means awaaz, right? Suppose hum awaaz aa rahi hai, we will tell it is voices. Now what is the viewpoint of grammar? So there are two types of voices, active voice and passive voice. What is voices? I will detail explain you in the next our video session. Now what is voices? Suppose let me give you an example to understand the what is voices. सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि voice होता क्या है. एक sentence के अंदर हम किसको ज़्यादा importance दे रहे हैं, whether subject को या object को, वो decide करता है voice. अब आप सोच रहे हैं मैम, subject, verb, object ये क्या है? तो एक brief में आपको छोटा सा basic समझा देती हूँ कि grammar में कोई भी अगर सेंटेंस हमें बनाना है इन इंग्लिश, बेसिक सेंटेंस बनाने का जो फॉर्मूला है वो है सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट. नाउ एस स्टैंड्स फॉर द सब्जेक्ट, वर्ब स्टैंड्स फॉर वी एंड ओ स्टैंड्स फॉर ऑब्जेक्ट. नाउ आई एम आस्किंग यू अ क्वेश्चन, व्हाट इज वर्ब? व्हाट डू यू मीन बाय वर्ब? यस, यू आर थिंकिंग राइट. एंड इफ यू आर नॉट थिंकिंग इट राइट, जो मैं बोल रही हूँ उसे याद रखना. What is verb? Verb means action. And action doesn't mean that dishum dishum we saw in the Bollywood movies. No, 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 that is not an action. Action means the kriya. Kriya yani kaam. Any work done by a person is known as a verb. Clear? तो आपके माइंड में क्लियर हो जाना चाहिए कि वर्ब होता क्या है. कोई भी काम अगर पर्सन कर रहा है उसे हम कहते हैं वर्ब. क्लियर हुआ? एग्जाम्पल अगर मैं लूँ तो ईट, drink, study, this etc. all are the examples of what? Verb. Now what is subject? Now students, subject plays a very important role in the voices chapter. What is subject? Doer of an action. Simple, it means doer of an action. Yani kriya ko karne wala person who is doing the work is known as a subject. Suppose I am speaking.
सो स्पीकिंग इज वॉट माई एक्शन माई वर्क राइट एंड हु इज स्पीकिंग कौन बोल रहा है स्टूडेंट्स आई यानी आई हमारा क्या हुआ सब्जेक्ट क्लियर हुआ चलो नाउ वॉट इज ऑब्जेक्ट तो ऑब्जेक्ट इज अ रिसीवर ऑफ एन एक्शन फिर से बोलेंगे मेरे साथ ऑब्जेक्ट इज रिसीवर ऑफ एन एक्शन इट मीन्स वेयर द एक्शन इज परफॉर्म्ड वेयर द एक्शन इज परफॉर्म्ड राइट सपोज मैंने आपको बोला आई एम स्पीकिंग इन द क्लास सो इन दिस पर्टिकुलर सेंटेंस स्पीकिंग इज अवर वर्ब वॉट इज वर्ब क्योंकि स्पीक बोलना ये हमारा काम है और इसे कौन बोल रहा है स्टूडेंट्स मैं यानी आई तो डूअर कौन है आई यानी आई क्या हुआ हमारा सब्जेक्ट अब कहां हो रही है ये क्रिया वेयर वी आर स्पीकिंग इन द क्लासरूम सो इन द क्लासरूम इज अवर ऑब्जेक्ट इज दैट मच क्लियर क्विकली रिवाइज कर लेते हैं वॉट इज वर्ब वर्ब मीन्स एनी एक्शन दैट इज परफॉर्म्ड हु इज परफॉर्मिंग दैट एक्शन इज द सब्जेक्ट एंड वेयर इट इज परफॉर्म्ड इट इज एन ऑब्जेक्ट जब भी आपको ये तीन कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे कोई भी सेंटेंस आप इजिली बना पाओगे विद द हेल्प ऑफ टेंसेज इज दैट मच क्लियर स्टूडेंट्स नाउ लेट्स प्रोसीड नाउ अवर मेन टॉपिक इज एक्टिव एंड पैसिव वॉइस तो मैंने आपको समझाया कि जो सब्जेक्ट है प्लस वर्ब है प्लस ऑब्जेक्ट है वॉइसिस का यूज ये होता है कि पर्टिकुलर सेंटेंस में आप इंपॉर्टेंस सब्जेक्ट को दे रहे हो या फिर आप ऑब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस दे रहे हो वो इज इंपॉर्टेंट वो इज आई एम पी यानी इंपॉर्टेंट ये बताता है हमारा वॉइसिस क्लियर हुआ स्टूडेंट्स चलो नाउ लेट्स स्टार्ट विद इन एक्टिव वॉइस देर आर टू बाइफरकेशन वॉइसिस के दो टाइप्स होते हैं बच्चों एक्टिव एंड द पैसिव वॉइस चलो बिफोर मैं आपको डायरेक्ट समझाऊं उससे पहले एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहती हूँ आपका काम ये रहेगा कि मेरे एग्जाम्पल को आप सही से सुने क्योंकि आपने सही से सुना 90% टास्क आपका वही कंप्लीट हो जाएगा क्लियर सो लेट स्टार्ट मैं उसको रिपीट भी करूंगी हमारा टॉपिक ये है हमारा कंसेप्ट ये है कि हमें समझ में आना चाहिए स्टार्ट करते हैं पहला सेंटेंस मैं वीडियो देख रही हूं मैं वीडियो देख रही हूं एक्शन क्या है वीडियो देखना कौन देख रहा है मैं तो मैंने सेंटेंस बोला मैं वीडियो देख रही हूं क्लियर हुआ ये मेरा है एक्टिव वॉइस कौन सा वॉइस है बच्चों एक्टिव वॉइस अब इसी ही सेंटेंस को मैं एक दूसरे तरीके से बोल रही हूं उसे अच्छे से सुनना वीडियो मेरे द्वारा देखा जा रहा है अगेन वीडियो मेरे द्वारा देखा जा रहा है द मोमेंट यू आर वॉचिंग माई वीडियो यू हैव टू स्पीक विथ मी मैं वीडियो देख रही हूं और वीडियो मेरे द्वारा देखा जा रहा है दोनों में फर्क है देख हम एक ही काम रहे हैं कर हम एक ही काम रहे हैं और करने वाला भी एक ही इंसान है लेकिन बोलने का तरीका वे वॉट इज वे बोलने का जो तरीका है द वे ऑफ प्रेजेंटिंग द सेंटेंस इज द वॉइसेस जब आप ऐसा बोल रहे हो कि मैं वीडियो देख रहा हूं यानी वो एक्टिव वॉइस हुआ जब आप ये बोल रहे हो कि वीडियो मेरे द्वारा देखा जा रहा है दैट इज योर पैसिव वॉइस क्लियर हुआ स्टूडेंट्स इफ इट इज नॉट क्लियर डोंट वरी नेक्स्ट टॉपिक में हम डिटेल में इसको पढ़ेंगे तब मेक श्योर ये क्लियर हो जाएगा चलो नाउ व्हाट इज एक्टिव वॉइस अब हम पर्टिकुलर एक एक को टारगेट करते हैं फिर हम इसका कन्वर्जन देखेंगे जरूर कंटिन्यूअसली वीडियोस देखते रहिएगा बिकॉज आगे बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कन्वर्जन इट इज दैट जस्ट आई एम गिविंग यू एन नॉलेज अबाउट द टॉपिक कन्वर्जन इज आफ्टरवर्ड्स अब फॉर्म और सेट ऑफ फॉर्म्स किसका फॉर्म वर्ब्स का वर्ब यानी क्रिया एक्शंस एक्शंस का सेट जो कि सब्जेक्ट को टिपिकली पर्सन बनाता है और एक्शन शो करता है डायरेक्ट इसे हम एक्टिव बोलते हैं जैसे मैंने आपको बोला आई एम वॉचिंग वीडियो मैं वीडियो देख रही हूं अब देख कौन रहा है मैं और मैं सब्जेक्ट की पोजीशन पे हूं मैंने आपको समझाया था कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट होता है यानी किसी भी सेंटेंस में जो पहली पोजीशन पे होगा इट विल बी ऑलवेज सब्जेक्ट लास्ट ऑब्जेक्ट एंड जो मिडल वन होगा वो क्या होगा हमारा ऑब्जेक्ट तो इसमें आई जो है वो मैंने पहले लिखा है करने वाला जो है वो पहले लिखा है इसलिए ये सेंटेंस डायरेक्ट है सो हम डायरेक्ट यानी एक्टिव वॉइस बोलेंगे अब इसका यूज क्या होता है तो डेफिनेटली बच्चों वॉइसेस का यूज यही होता है कि सेंटेंस को अलग अलग तरीके से प्रेजेंट करना जैसे मैंने आपके सामने करके बताया मैं फुटबॉल खेल रहा हूँ आई एम प्लेइंग फुटबॉल इन द गार्डन फुटबॉल इज बींग प्लेड माई मी सो द वे
तरीका होता है वॉइसेस का यूजेज। क्लियर हुआ? चलो आगे है कुछ एग्जांपल्स मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे हम पहचान सकते हैं कि आपको दिया हुआ सेंटेंस जो है वो एक्टिव वॉइस है। हाउ कैन यू इवेल्यूएट और आइडेंटिफाई इट? सो प्रॉपरली स्टडी इट। आई विल क्लीन द हाउस एवरी सैटरडे। कम ऑन क्विकली बताओ मुझे इसमें वर्ब क्या है। 3, 2, 1 यस योर क्लीन इज वॉट वर्ब। Now tell me students quickly, who is done this cleaning? कौन ये cleaning कर रहा है? Exactly, I है जो cleaning कर रहा है, इसीलिए हमने उसको subject की जगह रखा है ना। फिर verb और last में house every Saturday, ये मेरा क्या है? Object। यानी simple sentence है, s plus v plus object, ये pattern follow हो रहा है? Yes, करने वाला पहले नाम लिखा है उसका? Yes, so this is what example of active voice. I hope it is clear to you. If in case it is not clear, please write your doubts in the comment section so that I'll check it. Second one is the dog chases the ball. Now tell me chases. Chases karna yani ek action karna, right? So action kaun kar raha hai students? Dog. So action karne wale ko humne sentence mein pehle likha hai, right? Action. Doer of an action is placed at the beginning of the sentence. शुरुआत में ही लिखा है ना हमने, इसीलिए इसको हम बोलेंगे एक्टिव वॉइस। फिर सब्जेक्ट डॉग इज अ सब्जेक्ट, सब्जेक्ट चेजेस इज अ वर्ब, सो वी विल राइट वी। एंड द बॉल इज व्हाट? रिसीवर ऑफ द एक्शन, सो इट इज अवर, यस इट इज अवर ऑब्जेक्ट। क्लियर? इट इज क्लियर टू यू? नाउ द थर्ड वन इज द सेम, द कैंडिडेट बिलीव्स दैट। हु इज बिलीविंग? कैंडिडेट इज बिलीविंग, सो कैंडिडेट इज एट द पोजिशन ऑफ सब्जेक्ट। नाउ बिलीविंग, believing is a kind of an action, so it is written here as a V, and the rest of the sentence is our receiver. Clear hua? I hope it is clear to you. Now let's proceed. Now coming toward the passive voice. Passive voice ki baat karte hain, yani video mere dwara dekha ja raha hai. जब भी आप ये वीडियो देखें, प्लीज ये एग्जांपल्स जो मैं आपको इन्हें हिंदी लैंग्वेज में बोल रही हूँ, इसे कहीं लिख लीजिए, बिकॉज एट द टाइम ऑफ रिवाइजिंग दीज काइंड ऑफ शॉर्ट नोट्स विल हेल्प यू मोर व्हाइल अंडरस्टैंडिंग और व्हाइल रिवाइजिंग द होल टॉपिक। क्लियर? नाउ पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस को समझ लेते हैं, इसके क्या यूजेज हैं और कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं, हम इसको समझ लेते हैं। अ फॉर्म और अ सेट ऑफ फॉर्म्स ऑफ अ वर्ब विच द सब्जेक्ट अंडरगोज द एक्शन। यानी इसके अंदर हम ऑब्जेक्ट पहले लिखते हैं, वर्ब बीच में लिखते हैं और सब्जेक्ट करने वाला पीछे चला जाता है ना। वीडियो मेरे द्वारा देखा जा रहा है, जो देख रहा है उसको तो हमने सेंटेंस में पीछे लिखा है, राइट? सो दैट प्लेसेस इज नोन एज अवर पैसिव वॉइस। यूजेज इसका ये है कि हम रिसिपिएंट को एट द लास्ट पोजिशन शो करते हैं। क्लियर हुआ? नाउ लेट्स फोकस टूवर्ड द एग्जाम्पल्स, कौन कौन से ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, या आप सेंटेंस को पढ़ के कैसे पता चल सकता है आपको कि सेंटेंस क्या है? पैसिव वॉइस का है। तो चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों। एक्टिव वॉइस इजीली पहचान जाते हैं, पैसिव वॉइस को भी इजीली पहचाना जा सकता है। सो लेट स्टार्ट। फर्स्ट वन इज द बॉल वॉज थ्रोन बाय लेब्रॉन। बॉल फेंका गया है किसके द्वारा? लेब्रॉन के द्वारा। अब मुझे ये बात बताओ कि इस सेंटेंस के अंदर वर्ब क्या है? इफ आई एम आस्किंग यू व्हाट इज द वर्ब इन दैट सेंटेंस, व्हाट विल यू आंसर? Exactly, your thrown. Thrown यानी कोई चीज फेंकना, ये हमारा क्या है बच्चों? Verb. अच्छा tell me, who is throwing? कौन फेंक रहा है? ये काम फेंकने का काम कौन कर रहा है? LeBron. So LeBron जो है वो sentence में देखो देखो पीछे के side लिखा है, yes? At the last moment of the sentence. इसीलिए हम इस sentence के example को क्या बोलेंगे? Passive voice. क्या बोलेंगे बच्चों? Passive voice. क्योंकि action जो कर रहा है वो sentence में पीछे लिखा है, और आप याद करो एक्टिव वॉइस में एक्शन करने वाला आगे लिखा जाता है। क्लियर हुआ? बस यही हमारा बेसिक डिफरेंस है इनके बीच में। क्लियर? सेम इज द बास्केट वाज शॉट बाय सैम। शॉट करना, शूट करना, ये क्या है? एक वर्ब है। किसने किया है इसको? सैम ने। सैम के द्वारा किया गया है, सो दैट वाई। वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, डोंट फॉरगेट बाय। बाय इज वेरी इंपॉर्टेंट। बाय इज अ काइंड ऑफ प्रीपोजिशन दैट इज यूज्ड डेफिनेटली इन द पैसिव वॉइस। क्लियर हो रहा है? चलो नाउ लेट्स कंपेयर इट। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक एग्जाम्पल लिख रही हूं मैं। मोहन प्लेड फुटबॉल, ये पहला है। दूसरा सेंटेंस है,
football was played by Mohan. ठीक है बच्चों, दो सेंटेंस आपके सामने हैं. अब आपको मुझे बताना है कि कौन सा सेंटेंस एक्टिव वॉइस है और कौन सा सेंटेंस पैसिव वॉइस है. चले स्टार्ट करें. चलो, फर्स्ट वन इज मोहन प्लेड फुटबॉल. सो आई होप आप लोगों ने सोच लिया होगा कि कौन सा सेंटेंस एक्टिव है और पैसिव है. सोच लिया हो तो प्लीज कमेंट. चलो, मोहन प्लेड फुटबॉल. अब मुझे एक बात बताओ, मैंने आपको क्या बताया कि किसी भी सेंटेंस में हमें सबसे पहले हमारी नजर जो होनी है वो हमारी वर्ब पे होनी है. नाउ प्लेड इज वॉट अवर वर्ब. मोहन इज द डूअर ऑफ एन एक्शन, सो इट इज सब्जेक्ट. एंड फुटबॉल, फुटबॉल इज अवर ऑब्जेक्ट. क्लियर हुआ? यानी इससे ये पता चलता है स्टूडेंट दैट द फर्स्ट सेंटेंस इन द गिवन वर्ड इज एक्टिव वॉइस एंड द सेकेंड सेंटेंस इज फुटबॉल वॉज प्लेड बाय मोहन. सो प्लेइंग इज वॉट अवर एक्शन, सो इट इज अवर वर्ब. एंड इट इज डन बाय होम, मोहन. सो मोहन इज रिटन एट द लास्ट ऑफ द सेंटेंस. लुक एट हियर, मोहन जो है वो सेंटेंस में लास्ट में लिखा है, इसीलिए हम इसको क्या कहेंगे कि ये सेंटेंस कैसा है, पैसिव वॉइस का है और फर्स्ट सेंटेंस इज ऑफ एक्टिव वॉइस. अब कन्वर्जन भी बहुत इजी है स्टूडेंट्स, सिर्फ थोड़ा सा कंसेप्ट समझ लो. द थिंग इज दैट यू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट दैट हाउ इट इज गोइंग एंड यू विल डेफिनेटली मास्टर इन दिस. फुटबॉल पे राउंड किया है मैंने और यहाँ फुटबॉल पे राउंड किया है. ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है और ये ऑब्जेक्ट है. अब ये ऑब्जेक्ट को देखो, मैं यहां ले आई. इज इट शोन टू यू? समझ में आ रहा है? जो यहां का ऑब्जेक्ट था स्टूडेंट्स, उसे मैं ड्रैग करके यहां ले आई. और यहां का जो मोहन है उसको मैं ड्रैग करके, ये देखो, खींच के मैं कहां ले आई, सेंटेंस में पीछे. नाउ दिस इज अ काइंड ऑफ अ गेम. इसको पकड़ के यहां लाना है, उसको पकड़ के यहां लाना है. जो यहां का सब्जेक्ट है वो यहां का ऑब्जेक्ट बन जाएगा. क्या बन जाएगा बच्चों? ऑब्जेक्ट. जो यहां का ऑब्जेक्ट है वो यहां का क्या बन जाएगा? सब्जेक्ट. That is the game. Voices is kind of a game. आपको क्या करना है sentences में, जैसे हम कान कैसे घुमाते हैं like round, वैसे ही पीछे वाले sentence को पकड़ के आगे ले आओ, आगे वाले को पीछे ले आओ. अब जो difference है वो है verbs का. कि मैम verb का was played कैसे हो गया? क्यों हमने सिर्फ played ही नहीं रहने दिया? Why we add was in front of played? So we will discuss it in a conversion. Okay? I hope that is it is clear to you. Until here, it is clear to you. Clear हुआ बच्चों? चलो. Now comparison देख लेते हैं. जैसा मैंने आपको बताया, बोलते टाइम comparison देखा जाता है. जब भी comparison की बात करो, मेरा example याद रखने का. मैं video देख रहा हूँ और video मेरे द्वारा देखा जा रहा है. Comparison is what of subject and object. In the active voice, subject is placing at the beginning of the sentence, but that is converting while converting it into passive voice, and subject will become your object and your object will become subject. Is that much clear? So that is our difference. Okay, that shows the relation. Now while communicating, while converting, we are using that kind of languages. Okay, clear. Now ek aur example dekh lete hain. The kids have cleaned the kitchen. Cleaning is what students? It is an action, so yes it is verb. कौन कर रहा है? किड्स. तो ये सब्जेक्ट की जगह लिखा हुआ है, यानी ये एक्टिव वॉइस है. अब यही एग्जांपल में देखो, हैव बीन क्लीन्ड बाय किड्स. क्लियर हुआ? तो ये किड्स जो है वो पीछे आ जाएंगे, किचन को हम ड्रैग करके आगे ले आएंगे. तो यही हमारा इसी तरह से कन्वर्जन होता है. अब ये चीज को, वर्ब को हम कैसे करते हैं वो मैं आपको अभी बता देती हूँ. चलो, नाउ वेरी इंपॉर्टेंट इज रूल्स ऑफ कन्वर्जन. बच्चों एग्जाम में ना, इन एग्जाम एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइसेस आर अ फेवरेट टॉपिक ऑफ योर एग्जामिनर्स. व्हाइल प्रिपेयरिंग फॉर योर एकेडमिक्स, सपोज यू आर इन 10th एंड 12th, राइट? सो उस टाइम पे तो ये आएगा आपके एज अ डूएस डायरेक्टेड में. बट इन केस इफ यू विल टू गिव द कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, देयर ऑल्सो इट इज आस्क्ड मेनी अ टाइम्स. एंड एक्टिव पैसिव वॉइस इज अ वन ऑफ द इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ द ग्रामर. अंडरस्टूड? सो ये, सो दिस शुड बी वेरी वेरी क्लियर टू यू. नाउ रूल्स ऑफ कन्वर्जन बहुत सिंपल रूल है और ये रूल आपको पता ही है. सबसे पहला रूल हमने क्या देखा कि भाई जो सब्जेक्ट है एक्टिव वॉइस का, ड्रैग इट एंड प्लेस इट एट द पोजिशन ऑफ ऑब्जेक्ट ऑफ द पैसिव वॉइस, राइट? यानी आई एम राइटिंग इट इन अ वेरी सिंपल एंड जनरल लैंग्वेज सो दैट वेन यू रिवाइजिंग इट, इट विल इजिली क्लियर टू यू. सब्जेक्ट ऑफ, कौन सा सब्जेक्ट है बच्चों? एक्टिव वॉइस. आई एम राइटिंग इन शॉर्ट एक्टिव वॉइस एवी. सब्जेक्ट ऑफ एवी विल बिकम, क्या बन जाएगा?
ऑब्जेक्ट ऑफ पीवी यानी पैसिव वॉइस, ठीक है, एंड द वाइस वर्सा यानी सिचुएशन विल बी चेंज इन द रिस्पेक्ट ऑफ ऑब्जेक्ट. योर ऑब्जेक्ट ऑफ द एक्टिव वॉइस विल बिकम द सब्जेक्ट ऑफ योर पैसिव वॉइस. क्लियर? नाउ द सेकेंड वन इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, मार्क इट एज अ वेरी इंपॉर्टेंट. यूज बाय, बी वाई बाय, बाय मतलब होता है उसके द्वारा, द्वारा, ठीक है. यूज बाय प्रीपोजिशन व्हाइल कन्वर्टिंग एक्टिव, व्हाइल कन्वर्टिंग पैसिव वॉइस फ्रॉम एक्टिव वॉइस. यानी एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस कन्वर्ट करते टाइम यू शुड डेफिनेटली यूज बाय, ठीक है, बिफोर द ऑब्जेक्ट, बिफोर द ऑब्जेक्ट. अंडरस्टूड? क्लियर है सबको ये? थर्ड वन इज यूज हेल्पिंग वर्ब. नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट वर्ब्स, सो देर आर टू टाइप्स ऑफ वर्ब, मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब. हेल्पिंग वर्ब के और भी नाम होते हैं, जैसे अल्टरनेट वर्ब्स हो गए, ठीक है, सबऑर्डिनेट्स वर्ब हो गए, दे आर द सेम ओनली. सो डोंट गेट कन्फ्यूज. जनरल लैंग्वेज में उसको याद रखो, मेन वर्ब एंड हेल्पिंग वर्ब. सपोज आई एम स्पीकिंग दैट आई एम ईटिंग, आई एम ईटिंग, सो ईटिंग इज माई मेन वर्ब एंड जो उसके साथ में मैंने अल्टरनेटिव यूज किया दैट इज एम इज माई हेल्पिंग वर्ब. अंडरस्टूड? सो यूज हेल्पिंग वर्ब विथ योर मेन वर्ब. अंडरस्टैंड? मेन वर्ब लिखते टाइम आपको हेल्पिंग वर्ब यूज करना है. जैसे मैंने आपको बोला था मोहन प्लेड फुटबॉल, सो फुटबॉल वॉज प्लेड, प्लेड के आगे हमने क्या लिख दिया था, वॉज, सो दैट इज अवर हेल्पिंग वर्ब. अंडरस्टूड? सो दीज आर द थ्री इंपॉर्टेंट रूल्स व्हाइल कन्वर्टिंग पैसिव वॉइस फ्रॉम एक्टिव वॉइस, और एल्स व्हाइल कन्वर्टिंग एक्टिव वॉइस इनटू पैसिव वॉइस. अंडरस्टैंड? टेक द स्क्रीनशॉट इफ यू वॉन्ट, एंड बट दीज रूल्स यू शुड लर्न बाई हार्ट. अंडरस्टैंड? नाउ कन्वर्जन देख लेते हैं फटाफट से हम. अब कुछ कन्वर्जन में हमें चीजें ध्यान रखनी है, एंड दैट इज सब्जेक्टिव केस, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, ऑब्जेक्टिव केस. मान लो कि सब्जेक्टिव केस यानी क्या होता है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है. सब्जेक्टिव केस इज द वर्ड दैट इज रिटन ऑन द प्लेस ऑफ सब्जेक्ट, एंड ऑब्जेक्टिव केस मीन्स वॉट, इट इज रिटन इन द प्लेस ऑफ ऑब्जेक्ट. सब्जेक्ट मीन्स एट द फ्रंट and object means at the back side. See, this is what I am using very informal way because I want you to make it clear in your mind. Is that much clear? Okay. So, subjective case में अगर आपको लिखा है I, subjective case में अगर आपका I लिखा है, तो objective case में convert करते time you have to write by me, by me. Okay. Please revise it with me और मेरे साथ बोलने की habit डालें so that it will get easily clear to you. If it is written we, so we will write it by us. If you, so you will be remain you only, so by you. Then if it is written he, suppose aisa likha ho, he played football, so football was played by him. Understand students? Are you getting my point? She if written, then we have to convert by her. Understand? Uske baad hai, agar it likha hai, then it will be by its. Okay, remind that, by its and by you. Or if there it is written they, then we will write it as a by them. Is that much clear? I hope it is clear to you because it should be clear. Otherwise, if you write I in the subject and then same word if you write I, by I, what is by I? It is not right. It is wrong from the viewpoint of grammar. So remember that this is an important, okay? Chalo, now very, very important is verb conversion as per tenses. We all know the tenses mean basically three types, present, past and future. Chalo. If your sentence is written in simple present tense in active voice, agar aapka diya hua sentence exam mein active voice ke andar simple present tense ka hai, to convert karte time hame kya yaad rakhna hai वो मैं अब आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ. सपोज आई एम गिविंग अ सेम एग्जाम्पल बट विद द चेंज इन अ टेंसेस सो दैट यू विल इजीली कंपेयर दोस. चलो फर्स्ट वन इज ही राइट्स अ लेटर, अ वेरी नॉर्मल सेंटेंस इट इज, ही राइट्स अ लेटर, इट मीन्स वो लेटर
लिख रहा है। ये सेंटेंस कैसा है बच्चों? एक्टिव वॉइस का है। अब मुझे इसको जब मैं पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करूंगी तो व्हाट माय रूल्स सेज, क्या बताया था मैंने आपको, याद आ रहा है? ट्विस्टिंग योर ईयर्स लाइक अ लेटर विल बी एट द फ्रंट, अ लेटर। अब राइट्स का क्या करें? तो सिंपल प्रेजेंट का रूल है, अ लेटर इज रिटन, रिटन इज योर V3 बाय, अच्छा अभी मैंने आपको बताया ही है तो क्या हो जाएगा, बाय हिम। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? अ लेटर इज रिटन बाय हिम। सेम चीज अगर यही आपको सिंपल पास्ट में दिया है, सेम सेंटेंस ए वी, अच्छा ही राइट्स अ लेटर क्या बन जाएगा, ही रॉट अ लेटर, ही रॉट अ लेटर। सो व्हाइल कन्वर्टिंग इट इनटू पैसिव वॉइस आवर आंसर विल बी अ लेटर विल बी रिमेन द सेम एंड ड्रैग इट टू द सब्जेक्ट प्लेस, अ लेटर। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट, यू शुड नॉट यूज हियर इज, वी विल यूज हियर व्हाट वॉज, बिकॉज इट इज अ सिंपल पास्ट। अ लेटर वॉज, रॉट का V3 लिख देना है हमें, रिटन बाय होम बाय हिम। क्लियर हुआ? नाउ सेम थिंग इन सिंपल पास्ट। स्टूडेंट दिस इज अन अ फॉर्मूला लिस्ट, सो यू शुड मेक योर कंसेप्ट क्लियर वाइल स्टडिंग दिस, अंडरस्टैंड? नाउ सिंपल फ्यूचर के लिए वी विल ऑलवेज यूज विल और शैल, सो ही विल राइट अ लेटर, सो आवर दिस इज एन एक्टिव वॉइस। नाउ हाउ वी विल कन्वर्ट इट इन टू पैसिव वॉइस, सो आवर आंसर विल बी अ लेटर। चलो अब मैं, मुझे बताओ विल राइट का क्या करूं, कंटिन्यूअस बनाना है, सो अ लेटर विल बी रिटन बाय हिम। वेरी गुड, अ लेटर विल बी रिटन बाय हिम। क्लियर हुआ? तो ये सिंपल के फॉर्मूला क्या है कि हमें इनको कंटिन्यूअस में फ्रेम कर देना है। अंडरस्टूड? क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। ही राइट्स अ लेटर, सो अ लेटर इज रिटन बाय हिम। ही रॉट अ लेटर, देन अ लेटर वॉज रिटन बाय हिम। ही विल राइट अ लेटर, सो योर आंसर इज अ लेटर विल बी रिटन बाय हिम। क्लियर हुआ? चलो नेक्स्ट इज प्रेजेंट कंटिन्यूअस। इफ द सेंटेंस गिवन इन द एक्टिव वॉइस इज योर प्रेजेंट कंटिन्यूअस, देन हाउ वी विल कन्वर्ट इट। इसी एग्जाम्पल को हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस में लिखते हैं, तो लिखेंगे ही इज राइटिंग अ लेटर, सो व्हाइल कन्वर्टिंग इट इन टू पैसिव वॉइस अवर सेंटेंस विल बी लाइक दैट, ओके? अ लेटर इज बींग, वेरी इंपॉर्टेंट इज बींग रिटन बाय हिम। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? वॉट वी हैव टू डू, वॉट वी हैव टू एड इज बींग। सेम थिंग इफ देर इज अ पास्ट कंटिन्यूअस, सो अवर एक्टिव वॉइस विल बी लाइक दैट, ही वॉज राइटिंग अ लेटर, सो अवर पैसिव वॉइस विल बी लाइक दैट, अ लेटर वॉज। यहां पे हमने इज बींग किया क्योंकि वो प्रेजेंट टेंस था, यहां हम वॉज बींग कर देंगे। वाई वॉज बींग? बिकॉज इट इज अ प्रेजेंट, नॉट इट इज प्रेजेंट, इट इज पास्ट, दैट्स वाई। अ लेटर वॉज बींग रिटन बाय हिम। अ लेटर इज अ सिंगुलर, दैट्स वाई वी आर यूजिंग वॉज। इफ इट वॉज लेटर्स we will use was, understood? Is that much clear? These all five is clear to you? Okay, now let's focus toward present perfect. If your active voice sentence is in a present perfect tense, then how we will convert it into passive voice? So answer is there in he has written a letter. Suppose this is your question. While converting it in exams, you will convert it a letter. You should drag it at the first position. So a letter has
बीन वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स. आपने एक चीज ऑब्जर्व की कि जब हम कंटिन्यूअस की बात कर रहे थे तब हम बींग लगा रहे थे, बी ई आई एन जी, और जब हम परफेक्ट की बात कर रहे हैं तो हमें लगाना है बीन. क्या लगाना है बच्चों? बीन. तो जब भी हम कोई भी सब्जेक्ट पढ़ें, दीज नोट्स शुड बी मेक बाय अस सो दैट हमारा जो टॉपिक है वो और क्लियर हो, हम डेप्थ में उसका नॉलेज हमें मिले. सो आवर लेटर हैज बीन रिटन बाय हिम. अंडरस्टैंड? सेम थिंग अप्लाइज टू पास्ट परफेक्ट. एक्टिव वॉइस में हैज का क्या हो जाएगा बच्चों? हैड हो जाएगा. ही हैड रिटन अ लेटर. I am using the same questions, same examples. The reason behind that is that you can easily compare those things and you can easily get that what is the main rule between that. Understand? So a letter, you should drag it. A letter had been marked it. Had been, okay? Had been written by him will be written as it is. So, जो मैंने बीच में अंडरलाइन किया है दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड यू शुड फोकस ऑन दैट ओनली. क्लियर? अदरवाइज बाकी चीजें आपको पता है, जस्ट यू हैव टू ड्रैग योर ईयर्स लाइक ऑब्जेक्ट इन द सब्जेक्ट एंड सब्जेक्ट इन द ऑब्जेक्ट. दैट इज द थिंग. नाउ लेट्स सी अवर लास्ट, दैट इज फ्यूचर परफेक्ट. अगर एक्टिव वॉइस आपको दिया है, सेंटेंस विल बी लाइक दैट, ही विल हैव रिटन अ लेटर. ही विल हैव रिटन अ letter. Now while converting it into passive voice, how will you convert it? Chalo batao. So a letter will have been, will have been again as it is, yes, will have been written by me, no, it's by him. Understand? Here in this sentence this is more important. I hope it is clear to you. Again we are revising it. A letter is written. I'm making circle, okay? That is the thing which is more important. Was written. Will be written. Is being written. Was being written. Then has been written. Understand? Had been written. And the next thing is will have been written. I hope it is clear to you. Okay, so we were watching the conversion on the basis of the different tenses. And we had did the present perfect, we had did past perfect, we had did future perfect, we had did. And I also remarked it most IMP that has been, had been written and will have been written. Understand? Chalo. Now let's see some more example. Now reminding the type of sentences that you were taught in the third or fourth grammar, what it is: assertive, exclamatory, interrogative and imperative sentence. Kuch yaad aa raha hai? Yes, assertive sentence yani jo normal sentence aapko diya jata hai wo. Interrogative sentence yani jiske piche question mark laga hota hai, question tag, question mark is के अंदर आते हैं इंट्रोगेटिव में. एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस आर दो सेंटेंस इन विच एट द एंड ऑफ द सेंटेंस एक्सक्लेमेशन मार्क इज पुट, राइट? एंड द इंपरेटिव सेंटेंस इज व्हाट? इंपरेटिव सेंटेंस इज दैट इन विच अ पर्टिकुलर सेंटेंस इफ एनीथिंग इज ऑर्डर्ड और रिक्वेस्टेड, प्लीडेड, है ना, प्लीज गिव मी अ ग्लास ऑफ वाटर, शट अप, सिट डाउन. दीज आर द काइंड ऑफ सेंटेंसेज, आर द एग्जाम्पल ऑफ विच काइंड ऑफ सेंटेंसेज? इंपरेटिव सेंटेंसेज. सो आई एम राइटिंग हियर an example that is shut the door. Now tell me, shut the door is what? It is kind of order and it is imperative sentence. Got it? Yes. So imperative sentence, now shut the door, how we will convert it into passive voice? This is written in which? Active voice. We will convert it in what? Passive voice. So our answer will be you. Why you? Because we are referring that shut the door. Like that. So you are ordered. You are ordered. Why? Because shut the door is sounding as an ordered. That's why we are using it. You are ordered to what? To shut the door. Is that clear? Second question. Let's see. What do you want? Question mark. Now what do you want? I am asking you, what do you want?
डू यू वॉन्ट दिस आंसर राइट? आप लोग क्या चाहते हो इसका आंसर बता दूं मैं. दैट्स वॉट यू वॉन्ट. ओके, वॉट डू यू वॉन्ट इज अ इंट्रोगेटिव सेंटेंस एग्जाम्पल. सो अवर आंसर इन द पैसिव वॉइस विल बी वॉट विल बी रिमेन एट द पोजिशन सेम बिकॉज वी आर यूजिंग एज एन इंट्रोगेटिव सेंटेंस. सो क्वेश्चन मार्क शुड बी देयर, क्वेश्चन टैग और डब्ल्यू एच वर्ड शुड बी देयर. सो वॉट इज वॉन्ट का क्या कर देंगे बच्चों? वॉन्टेड वी थ्री. सो वॉन्टेड बाय यू. ओके, थर्ड वन इज लेट्स टेक एन डिफरेंट एग्जाम्पल. लाइक इफ आई एम गिविंग यू एन एग्जाम्पल ऑफ यू कैन डू दिस वर्क, यू कैन डू दिस वर्क, यानी आप ये काम कर सकते हो. और मुझे भी पूरा विश्वास है दैट आप भी ग्रामर अच्छे से कर सकते हो, इंग्लिश अच्छे से कर सकते हो, एंड यू विल गेट डेफिनेटली गुड मार्क्स. सो आई एम यूजिंग इट हियर. कैन इज अ मॉडल वर्ब, मॉडल ऑक्सिलरी. सो आवर पैसिव वॉइस विल बी दीज वर्क. दीज वर्क वी विल ड्रैग इट एट द फ्रंट पोजिशन. दीज वर्क कैन बी डन. कैन बी डन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. कैन बी डन बाय यू. याद आ रहा है मैंने आपको सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस बताए थे, उसमें मैंने आपको बताया था कि यू विल बी रिमेन बाय यू ओनली. सेम, इट विल रिमेन बाय इट्स, ही विल बी बाय हिम, शी विल बी बाय हर, दैट इज द थिंग. आई विल बी बाय मी. यस, फोर्थ वन इज लेट्स टेक शी इज वेटिंग फॉर अस. शी इज वेटिंग फॉर अस. ओके, सो अवर आंसर विल बी इन पैसिव वॉइस, यानी वी. अच्छा, अस, अस इज वॉट? वी. तो अस हियर इट इज यूज एट ऑब्जेक्टिव केस. नाउ वॉट इज ऑब्जेक्टिव केस? इफ यू डोंट रिमेंबर दैट केस, केस इट्स ओके, कंप्लीटली रिमेंबर दैट थिंग दैट ऑब्जेक्टिव केस मीन्स यूज एट द प्लेस ऑफ ऑब्जेक्ट. तो ऑब्जेक्ट की जगह पे देखो अस लिखा है, तो सब्जेक्ट की जगह पे हमें उसको अस नहीं लिख देना है, हमें उसको वी करके लिखना है. ओके, सो यस, वी, वी. अब नाउ वी, वी इज अ सिंगुलर और अ प्लूरल? प्लूरल ना, राइट? एक से ज्यादा. सो यस, वी के साथ, प्लूरल के साथ हम हमेशा क्या लगाते हैं? यहाँ पे वेटिंग लिखा है और आगे इज लिखा है, मतलब ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस की बात हो रही है. तो आर लगाएंगे. ओके, और मैंने आपको फॉर्मूला में बताया था कि हम कंटिन्यूअस में बींग लगा रहे हैं. सो वी आर बींग वेटेड. वॉट इज इट? वेटेड बाय हर. क्लियर हुआ स्टूडेंट्स? Now students, this how I tried my very very best so that your concept should be clear regarding the active passive voice. Now whenever you getting confused, watch these videos again and again, remind that thing so that your concept will be clear. And very very important here is practice. I have shown you some examples. Now your task started. Here my task finished. Now what is your task is practice more and more practice you should do about this active and passive voice questions so that you will get confidence. What you will get? Confidence. And mark my word, if you have a confidence, you will crack any subject, and it is mere a subject or an exam. I am wishing you a very, very all the best for your upcoming exams. Thank you so much.